टिमी कछुआ आकाश के लिए तरसता था। 2 गौरैया, पिप और स्क्वीक ने उड़ान भरने की पेशकश की। टिमी ने एक छड़ी काटी और वे ऊपर उठ गए। नीचे की दुनिया एक अजूबा थी। खुशी उमड़ पड़ी, लेकिन उपहास भरी आवाजें उठी। देखो मूर्ख कछुए को। टिमी की खुशी गुस्से में बदल गई। उसने पलटकर चिल्लाने की तमन्ना की। मुंह खोलते ही छड़ी फिसल गई। टिमी लड़खड़ा गया और एक छपाक के साथ उतरा। पिप और स्क्वीक नीचे उतरे, कीच से सने हुए। टिम्मी समझ गया, सच्ची बुद्धिमानी मौन दृढ़ता है। ताने पर प्रतिक्रिया किए बिना शांति और सपनों की रक्षा करना।